क्या होता है जब ठंडियों में इंजन में ऑयल जम जाता है तो देखो ये हाल हो जाता है। पेट्रोमैन का ऑयल पड़ा हुआ है ना इसमें, नहीं टोटल का ऑयल पड़ा हुआ है, ये टोटल का ऑयल पड़ा हुआ है इसमें। ठंडियों में देखो ये कंडीशन हो जाती है ऑयल की। ये इंजन पूरी तरीके से ख़त्म हो गया और पूरा इंजन इसको निकाल करके चेंज करने वाले हैं हम लोग। ये 6BT इंजन है ना, 6BT इंजन है, कमिंस का 6BT इंजन। बहुत अच्छा चलता है, पर कितने हज़ार रन हुआ ये? 23,000। अच्छा रन हो गया वैसे, 23,000 घंटा चल चुका है ये। इसमें रोटरी पंप लगा हुआ है। ये इसका अल्टरनेटर है। ये जो ऑयल जमा हुआ है ज़्यादा दिन रखने की वजह से ऐसा हो जाता है ना। ऐसा लग रहा है कि इस तरह के ठंडी में आइस नहीं जम जाती, वैसे तो इसी तरीके से जमा हुआ है ये भी। खींचे, थोड़ा खींचे, निकल रहा। ऐसे घबराने की बात नहीं, वैसे मलाई कहते हैं इसको, इंजन ऑयल मलाई।